क्या आपका बच्चा हमेशा मुंह से सांस लेता है या सोते समय बहुत जोर से खर्राटे लेता है? ये सिर्फ आम सर्दी खांसी नहीं है, ये उनके एडेनॉइड हो सकते हैं। लेकिन ये आखिर है क्या? एडेनॉइड हमारे गले के ऊपरी हिस्से में नाक के ठीक पीछे छोटे छोटे टिश्यू होते हैं। असल में ये कीटाणुओं को शरीर में जाने से रोकते हैं, लेकिन कभी कभी ये अपना काम बहुत अच्छे से करते हैं और इन्फेक्शन से लड़ते लड़ते सूज जाते हैं। तो कैसे पहचानें? इन लक्षणों पर ध्यान दें। हमेशा मुंह से सांस लेना, बहुत जोर से खर्राटे लेना, बार बार कान का इन्फेक्शन होना या ठीक से ना सो पाना। ज्यादातर बच्चे उम्र के साथ इससे बाहर निकल जाते हैं, लेकिन अगर उनकी नींद में या सांस लेने में दिक्कत हो रही हो तो अपने पेडियाट्रिशियन या ईएनटी डॉक्टर की सलाह ले। पूरी जानकारी के लिए कैप्शन पढ़ें और इस रील को उन माता पिता के साथ शेयर करें जिन्हें ये जानने की जरूरत है।